أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون محترم حضرات نوجوان ساتھیو بزرگان دین اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے آج ہم اور آپ اس مجلس میں ایک اہم عنوان سے متعلق گفتگو کرنے اور سماعت کرنے کے لیے اکٹھا ہوئے ہیں۔ COVID-19 اور اس کے بعد لاک ڈاؤن کی صورتحال کو تقریباً ایک سال مکمل ہونے جا رہا ہے۔ 2019 کے اخیر میں شروع ہونے والی یہ وبا ہمارے اپنے ملک ہندوستان کے اندر گرچہ 2020 کے آغاز میں آئی اور لاک ڈاؤن کی صورتحال مارچ کے مہینے سے شروع ہوئی، لیکن مجموعی طور پہ اگر ہم اور آپ دیکھیں تو پورے ایک سال تک کا یہ جو عرصہ رہا، اس عرصے میں پورا کا پورا سماج اور پورا کا پورا معاشرہ اس کی زد پر رہا ہے۔ ایک طرف بیماری کا زور، اس کی وجہ سے جو بیمار ہوئے ان کی بیماری خود اپنی جگہ پر، اور دوسری طرف پورے سماج پر اس بیماری کا جو اثر ذہنی طور پر پڑ رہا تھا، جو دباؤ سماج کے ذہن پر تھا یہ اپنی جگہ پر، اور دوسری طرف بچاؤ کی ایک تدبیر کے طور پر لاک ڈاؤن کا جو معاملہ چلا، اس چیز نے اور اس کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہوئے سماج اور معاشرے کے سامنے، ان دونوں نے سماج کے تمام طبقات کو یکساں طور پہ متاثر کیا، سب پہ اثر انداز ہوئے۔ ہاں فرق یہ ضرور ہے کہ کسی کا پر اثر اس کا زیادہ ہوا، کسی پر کم ہوا، لیکن متاثر سب ضرور ہوئے، سب پر اس کے اثرات مرتب ہوئے۔ زندگی کا ایک یہ ماہ و سال، یہ جو ایام گزرے ہیں، جس کسی کی زندگی میں گزرے ہیں وہ اپنی اگلی نسلوں کو بھی یہ سناتا ہوا جائے گا کہ زندگی کا ایک بڑا ہی ڈراؤنا خواب تھا جو ہم نے جو ہے دیکھا تھا۔ ابھی بھی صورتحال پوری طرح ختم نہیں ہوئی، لیکن کم از کم یہ ہوا کہ اس وبا کے ساتھ جینے کا سلیقہ لوگوں نے سیکھنا شروع کر لیا ہے، اور اس سے مقابلہ کرنے کے سلسلے میں جو اسباب پہلے مہیا نہیں تھے وہ اسباب لوگوں کے ہاتھوں میں اب نظر آنے لگے ہیں۔ حاضرین گرامی، جب کوئی معاملہ اس قدر انسانی سماج اور معاشرے پر اثر انداز ہوتا ہے تو عقل مندوں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایسے تجربات سے وہ سبق سیکھتے ہیں۔ زندگی ہے ہی اسی کا نام کہ ماضی سے سبق سیکھ کر حال میں محنت کریں صحیح رخ پر، تاکہ مستقبل ہمارا بہتر ہو جائے۔ اور اسلامی شریعت بھی ہم اور آپ کو یہ سکھلاتی بتلاتی ہے کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہماری اور آپ کی زندگی کا ہر معاملہ،
हम और आपको एक सबक देता है, एक सीख देता है, उस सबक को जानना और उस सीख को अपने दिलो दिमाग में हमेशा जिंदा रखकर अपनी इस दुनिया को बेहतर करने और अपनी आखिरत को कामयाबी से हमकिनार करने की कोशिश करना, यह हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। आप और मैं अगर इस नाहिए से देखना चाहें, इस एतबार से देखना चाहें कि ये जो वबा शुरू हुई और उसके बाद अब तक चली आ रही है, और लॉकडाउन की जो सूरत हाल आई और उसके बाद से अब तक कहीं ना कहीं किसी ना किसी शक्ल में उसके असरात हम देख रहे हैं, इन दोनों चीजों ने हम और आपको क्या सबक सिखाए हैं, हम और आपको क्या सीख दी है। तो यकीन माने बहुत सारे सबक। आप तमाम हजरात और खुद ख्वातीन जो अपने घरों में रहती हैं, ज्यादातर वो ख्वातीन भी अपनी आपस की गुफ्तगु में, अपनी मजलिसों में इस पर इजहार ख्याल कर रहे हैं, करते नजर आते हैं कि उन्होंने कैसे कैसे तजर्बात का सामना किया। नई नई बातें, नित नई बातें, और हर दिन एक नई बात सुनने को मिलती है। और हर आदमी अपने अपने मैदान के एतबार से उसका जो तखसुस स्पेशलाइजेशन है या उसकी अपनी मशगूलियत और मसरूफियत जिस मैदान की है, उस एतबार से वो अपने अपने तजर्बात शेयर कर रहा है। और आप ये बात बखूबी जानते हैं कि आदमी की जहनी सतह जैसी होगी वो अपने मेयार के मुताबिक अपने असरात जो देखेगा वो बताएगा आपके सामने। आप यकीन माने इस दुनिया पर इस वबा का जो असर हुआ उसको एक जुमले में एक बहुत बड़े कातिब ने इन अल्फाज में बयान किया है कि दुनिया पैंडेमिक से पहले जैसी थी, इस पैंडेमिक के बाद दुनिया वैसी नहीं रह जाएगी। जिंदगी जीने का तरीका बदल जाएगा, बहुत सारी चीजें लोगों की जिंदगी में बदल जाएंगी। ये लोगों की तवक्कुआत हैं, या दूसरे अल्फाज में इस वबा ने और इस लॉकडाउन ने लोगों की जिंदगी पर जो असरात छोड़े हैं उनको बयान करने के लिए एक मुख्तसर सी ताबीर है। हाजीने गिरामी, जब ऐसा कोई मामला है तो इस्लामी शरीयत हम और आपको इस बात की तरगीब देती है, तालीम देती है कि हम अपनी जिंदगी से, अपनी जिंदगी के मामलात और मामूलात में पेश आने वाले इन वाकियात से सबक सीखें, हम सीख हासिल करें जिनके जरिए हम अपनी जिंदगी को आबाद करें, अपने मुस्तकबिल को संवारने की फिक्र कर सकें। इस हवाले से अगर किताबो सुन्नत की जो तालीमात हैं उनकी रोशनी में हम ये जो सूरत हाल हम पर से गुजरी है या हम जिससे गुजर के निकले हैं उसका जायजा लेते हैं और ये देखते हैं कि इससे क्या सीख मिलती है, क्या सबक मिलते हैं, तो यकीन मानिए बेशुमार सबक हैं और तरह तरह की सीख मुझको और आपको मिलती। हम दीनी पस मंजर में बात करें, ईमान और अकीदे से मुतालिक बहुत सारे सबक हमको मिलते हैं। हम और आप इल्म की अहमियत के हवाले से बात करें, बहुत सारी सीख हम और आपको मिलती है। और अगर हम इससे आगे बढ़कर मुआशरती सतह पर हम और आपको क्या सीख मिली, क्या सबक मिली, तो उस हवाले से भी हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। मुख्तसर अल्फाज में आप यूं कहिए कि आप जिस नाहिए से देखना चाहें, इंसान की जिंदगी के हर नाहिए से मुताल्लिक कुछ ना कुछ सबक हम और आपको इस सिलसिले में मिलते हैं। मैंने इसीलिए यह बात मुनासिब समझी कि आप हजरात और ख्वातीन के साथ ही इस मजलिस में शिरकत हो, ऐसी एक मजलिस हो जिसमें हम और आप बतौर याद दिहानी के एक दूसरे को चंद बुनियादी हकीकतें याद दिला सकें कि इस बीमारी ने और उसके बाद की सूरत हाल ने हम और आपकी इस जिंदगी के लिए और हमारी और आपकी उखरवी जिंदगी की कामयाबी के लिए क्या सबक अपने पीछे छोड़े हैं। यकीन करें अगर तमाम असबाक का इहाता करने के लिए कोई बैठे, बिला मुबालगा सैकड़ों असबाक इससे लिए जा सकते हैं। मैंने आप हजरात और ख्वातीन के सामने पेश करने के लिए कुछ मुंतखब असबाक का इख्तियार किया या मुंतखब असबाक कुछ असबाक मैंने मुंतखब किए ताकि आपके सामने मैं मुख्तलिफ हवालों से कुछ बातों की याद दिहानी करवा सकूं। ऐसी बातें जिनको हम अपनी जिंदगी में नजरअंदाज नहीं कर सकते, मैंने ऐसी ही कुछ असबाक का इंतखाब किया है जो आज से शुरू होने वाली इस सीरीज में, इस सिलसिले में बयान करने जा रहा हूं, जो अगले कई हफ्तों, कई दरसों में हमारे सामने ये बात मुकम्मल होगी। इन दुरूस के अंदर मैंने किसी खास तरतीब का ख्याल नहीं रखा और न ही किसी खास पहलू का ख्याल रखा है।
मैंने कोशिश ये की है कि अलग अलग हवालों से मुख्तलिफ किस्म के सबक मुंतखब करके आपके सामने रखे जाएं, ताकि उसकी रोशनी में उसी जैसे दीगर सबक हम खुद अपनी जिंदगी से सीख सकें। यह जरूरी नहीं कि कोई दूसरा आकर आपको बताए कि आपने अपनी जिंदगी से क्या सीखा। जरूरी यह है कि आप यह सलीका सीख जाएं कि अपनी जिंदगी से खुद हमें कैसे सबक लेना चाहिए। हमारी जिंदगी के वाकियात सिर्फ वाकियात नहीं होते, वो हमारी और आपकी जिंदगी के तजरबात होते हैं। आदमी माल कमाता है, अपने माल के जरिए अपने मुस्तकबिल को संवारने की कोशिश करता है। इंसान उससे ज्यादा जरूरी है इंसानी जिंदगी के लिए कि जो तजरबात अपनी जिंदगी में करता है, तजरबात से जो सीख मिलती है उसकी रोशनी में अपनी जिंदगी संवारने की कोशिश करे। और यही अकलमंदों की निशानी है, यही समझदार लोगों की निशानी है कि जिंदगी से मिलने वाली सीख और सबक से वह अपनी दुनिया और अपनी आखिरत दोनों को संवारने की तरफ जाते हैं। कुरान और सुन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसस बयान किए, किसस बयान किए, पिछली कौमों के वाकियात बयान किए, पिछली कौमों के हालात बयान किए। उनके अजीम मकासिद में से एक अहम मकसद यह भी है कि उनकी जिंदगियों के जो तजरबात हैं उनको सामने रखकर जो सीख मुझको और आपको मिलती है उसकी रोशनी में हम अपनी जिंदगी को संवार सकें, अपनी आखिरत की कामयाबी की फिक्र कर सकें। जब कुरान मजीद किस्सों की इतनी लंबी फहरिस्त और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ हवाले से बयान करने वाले किस्सों की एक लंबी फहरिस्त हमारे सामने रखते हैं और उनसे हमारी जिंदगी की इसलाह होती है, तो फिर खुद हमारी अपनी जिंदगी के जो वाकियात हैं, जो हादिसात हैं, जो किस्से हैं, क्या वो हम और आपको सीख नहीं दे सकते? यकीनन दे सकते हैं। और इस्लाम सिखाता है कि हम और आप ये सीख लें। कुरान और सुन्नत की तालीमात की रोशनी में सलफ सालिहीन ने दीन को जिस अंदाज से समझा उसकी रोशनी में अपनी जिंदगी से वो सीख लें जो हमारे और आपके मुस्तकबिल को संवार सके, आबाद कर सके। हाजीने गिरामी, इसी हवाले से मैं आप हजरात और ख्वातीन के सामने मुंतखब कुछ असबाक रखने जा रहा हूं कोरोना ने जो हम और आपको सिखलाए और बतलाए। इन असबाक की नौईयत सबक की भी है, इन असबाक की नौईयत समाज को दरपेश मसाइल की शक्ल में भी है, इन असबाक की नौईयत भूली बिसरी कुछ यादों की शक्ल में भी है, और इन असबाक की नौईयत कुछ जिम्मेदारियों की याद दिहानी के तौर पर भी है। इसमें अलग अलग किस्म की बातें आएंगी, लेकिन ये वो बातें हैं जो इसी पैंडेमिक की सूरत हाल ने हमारे और आपके सामने रखी हैं, और हमको इनमें से हर एक बात को उसी सियाक में लेना चाहिए और लेकर हम और आपको अपनी दुनिया सुधारने और संवारने की फिक्र करनी चाहिए। कोरोना हम और आपको क्या सबक सिखाता है? इनमें से सबसे पहली बात जो आप हजरात और ख्वातीन के सामने मैं जिक्र करना चाहता हूं वो ये कि हम और आप ये बात समझें कि जिंदगी में जो सबक जिंदगी सिखाती है वो सबक सीखना एक मोमिन की अलामत है। जिंदगी से सबक लेना, वाकियात से सबक लेना, हवादिस और जिंदगी के मशाकिल और जिंदगी के मसाइब, जिंदगी के अंदर पेश आने वाली रुकावटें और जिंदगी में पेश आने वाले जो चैलेंजेस होते हैं उनसे सबक सीखना एक मोमिन का तर्ज अमल है, और इनसे गफलत करना और इनसे एराज करना, इनसे रुख मोड़ लेना, इनके तरफ तवज्जो न देना गाफिल लोगों का तर्ज अमल है, जो कभी काफिर बनते हैं तो कभी मुनाफिक बनते हैं। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ मुनासबतों से इस मसले को उजागर किया है। सूरह यूसुफ में अल्लाह तबारक व तआला ने मुशरिकीन का यह तर्ज अमल बयान फरमाया, कहा अल्लाह तबारक व तआला ने وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ, आसमान और जमीन में कितनी ही ऐसी निशानियां हैं कि जिस पर से वो गुजरते हैं एराज करते हुए गुजर जाते हैं, रुख मोड़ कर गुजर जाते हैं, या फिर ये कि जैसे उन निशानियों से सीख लेनी चाहिए, सबक लेना चाहिए, वैसी सीख नहीं लेते, वैसा सबक नहीं लेते। ये उन मुशरिकों का तर्ज अमल अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है जो अल्लाह तबारक व ताला की निशानियों पर से गुजरते थे, या निशानियां उन पर से गुजरती थीं, लेकिन किसी सूरत में वो इन निशानियों से जो सबक लेना चाहिए, ये निशानियां जिस बात की निशानी है
ये निशानियां जिस बात की याद दहानी करवाती हैं उनकी तरफ से वो गाफिल हुआ करते थे। कई मरतबा ये मक्का के मुशरिक अपने सफर के दौरान ऐसी बस्तियों से गुजरते थे जिन बस्तियों पर अंबिया का इनकार करने की वजह से या अंबिया पर ईमान न लाने की वजह से उन पर अल्लाह ताला के अजाब नाजिल हुए। लोग खत्म हो गए, उनकी बस्तियों को, उनके घर बार को अल्लाह ताला ने बतौर निशानी के बाकी रखा हुआ। ऐसी बस्तियों से गुजरते खुली आंखों देखते हैं कि मुनकिरीन का अंजाम क्या हुआ, लेकिन फिर भी सबक नहीं हासिल करते। मुख्तसर अल्फाज में यूं कहें, इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह की निशानियों से इबरत ना पकड़ना, अल्लाह की निशानियां देखकर भी सबक हासिल ना करना, ये इन मुशरिकों की रविश अल्लाह तबारक व तआला ने बतलाई है। और इसी से मिलती जुलती बात अल्लाह तबारक व तआला ने मुनाफिकीन के बारे में कही। सूरह यूनुस में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يتذكرون। अल्लाह तबारक व तआला ने यह बात बयान की, सवाल किया, क्या ये लोग यही नहीं, ये नहीं देखते कि साल में एक या दो मरतबा इनको आजमाया जाता है। ये जो मुनाफिक नबी अलैहिस्सलाम के साथ थे, जाहिर में ईमान था, बातिन में कुफर था, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको बार बार एक्सपोज किया, उनके हकीकत को बयान कर दिया, उनकी हकीकत खोल के रख दी ताकि वो फिर इल्जाम में ना रहे कि हमारा कुफर छुपा हुआ है। अब तो कम से कम जब हकीकत खुल रही है ईमान ले आए। ऐसी निशानियां अल्लाह ताला ने जिंदगी में बार बार इनके सामने रखी, लेकिन ये मुनाफिक हैं कि शर्मिंदा भी होते हैं लेकिन फिर भी तौबा नहीं करते। निशानी देखते हैं फिर भी उससे जो सबक जो सीख लेनी चाहिए वो नहीं लेते हैं। ये अल्लाह तबारक व तआला ने मुनाफिकों का तर्ज अमल बयान फरमा। साल में एक या दो मरतबा जरूर इनको आजमाया जाता था, कोई ना कोई मुनासिबत आती थी जब इनको आजमाया जाता था, जहां इनका निफाक खुल कर आ जाता। कम से कम निफाक खुलाने के बाद तो ईमान ले आना चाहिए था कि अब तो कोई पर्दा ना रहा, अब तो हकीकत खुल गई। लेकिन मसला वही कि जब दिल गाफिल हो तो खुली आंखों दिखाई देने वाली निशानियों से भी आदमी इबरत नहीं पकड़ता। हाजीन गिरामी, ये सबक सबसे बड़ा सबसे अहम है कि जिंदगी में यह चीज सीख लें कि जिंदगी से सबक सीखना यह मुसलमान का तर्ज अमल है। और गफलत की जिंदगी जीना, गफलत की जिंदगी जीना यह मुसलमानों का तर्ज अमल नहीं, बल्कि हैरत तो उस वक्त होती है जबकि सबक सीखने के बजाय ऐसे तबसरे, ऐसे तजिए, ऐसी बातें और ऐसे कमेंट्स पास किए जाएं, ऐसी गुफ्तगू की जाए कि जिससे ये पता चले सबक लेना तो दूर की बात है, उल्टा ये लोग तो उसकी हकीकत की नफी और इनकार कर रहे हैं। वो ये मानना ही नहीं चाहते कि ये भी अल्लाह ताला की एक निशानी है जो अल्लाह ताला ने हम और आपको दिखाई है। अल्लाह तबारक व तआला ने कौम आद के सिलसिले में ये बात बयान फरमाई, فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم। अल्लाह तबारक व तआला ने यह हकीकत बयान की, जब इस कौम पर अजाब आ रहा था, जब इस कौम पर अजाब के लिए बादल आ रहे थे तो ये लोग उन बादलों को देखकर खुशी मना रहे थे। सुभान अल्लाह, वह निशानी थी कि निशानियां देखकर तौबा कर लेते, अजाब आकर उनको घेर ले उससे पहले कि जो निशानियां नजर आ रही थी उनको देखकर इबरत हासिल कर लेते। लेकिन इनका मामला ये कि दिल जब गफलत का शिकार होते हैं न सिर्फ गाफिल होते हैं बल्कि उल्टे हो जाते हैं। वो खैर को शर देखते हैं, शर को खैर देखते हैं, वो उसकी हकीकत को नहीं देख पाते। यही मामला इस कौम के साथ हुआ कि अल्लाह के अजाब को आते हुए देख रही थी लेकिन उसको अजाब नहीं समझ रही थी। कह रहे थे हादा आरिदुम मुमतिरुना, ये तो वो बादल है जो हमें सैराब करेगा। अल्लाह ने फरमाया बल हुआ मस्तअजल तुम भी, हकीकत ऐसी नहीं है, ये तो वो अजाब है कि जिसके आने की जल्दी तुम मचाए हुए थे। रीहुन फीहा अजाबुन अलीम, ये वो तूफान है, ये वो आंधी है जो जिसके अंदर एक दर्दनाक अजाब है, जो दर्दनाक अजाब तुम्हें लाहिक होने वाला है। हाजिने गिरामी, आया तो अहादीस इस सिलसिले में बेशुमार हैं जो मुझको और आपको बताती हैं कि अल्लाह की निशानियों से इबरत न पकड़ना
یہ غافل دلوں کی علامت ہے، یہ اللہ کے نافرمانوں کی علامت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے رسولوں پر ایمان نہ لانے والے منکرین کا طرز عمل ہے، یہ منافقانہ روش ہے کہ نشانیاں آ کر آپ کے میرے دل و دماغ پہ دستک دیں لیکن میرے اور آپ کے دل و دماغ اس سے سبق نہ حاصل کریں۔ پہلا سبق کرونا نے جو ہم اور آپ کو یاد دلایا وہ یہ کہ زندگی کے ہر واقعے اور حادثے سے کوئی نہ کوئی سیکھ ہم اور آپ کو لیتے رہنا چاہیے، زندگی کے ہر معاملے سے ہم اور آپ کو کوئی نہ کوئی سبق سیکھتے رہنا چاہیے۔ یہ وہ پہلا سبق ہے جو ہم اور آپ کو کرونا نے سکھایا یا اس مناسبت نے ہمیں یاد دلایا ہے۔ دوسرا سبق جو ہم اور آپ کو اس بیماری نے یا پھر اس وبا نے سکھلایا اور بتلایا ہے وہ سبق قدرے مختلف ہے، اور وہ یہ کہ جب کبھی اس قسم کی کوئی صورتحال پیدا ہوتی ہے، جب کبھی اس قسم کا کوئی وبا پھیلتی ہے تو لوگوں کی طرف سے جس قسم کے تبصرے سامنے آتے ہیں وہ ایک نئی صورتحال ہمارے اور آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اور وبا کے سلسلے میں یہ ہوا، اس وبا کے سلسلے میں، کہ لوگوں نے کیا کیا، اپنی اٹکلیں لگانی شروع کی، اس بیماری کی کوئی حقیقت بھی ہے کہ نہیں ہے، اور اگر حقیقت ہے تو کیا ایسی ہی ہے جیسے میڈیا میں بتائی جا رہی ہے، جیسے حکومتیں بتا رہی ہیں، کیا یہ واقعی ایسی ہی کوئی بیماری ہے کہ نہیں ہے، اس حوالے سے مختلف اٹکلیں لگائی جا رہی ہیں۔ میں پہلے آپ کے سامنے ان اٹکلوں کو دہرا دیتا ہوں، پھر اس کے بعد آپ کے سامنے جو سیکھ ہے، جو سبق ہے، وہ آپ کو میں یاد دلانا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو اس بیماری سے متعلق ایک عام تصور ہے، اور عام تصور کیا ہے؟ عام تصور یہ ہے کہ بیماری ہے، جیسے مختلف بیماریوں کے اسباب ہوتے ہیں، ایسے ہی چمگادڑ کھانے کی وجہ سے چائنا کے اندر، یا پھر بعض لوگوں کے مطابق چمگادڑوں نے بعض سائنٹسٹوں کو کاٹ لیا تھا، یا اس کے اثرات سائنٹسٹوں پر ہوئے تھے اور وہاں سے یہ بیماری پھیلی۔ سبب جو بھی ہو، اسے ایک بیماری کے طور پر ہی لوگوں نے سب سے پہلے پیش کیا اور مانا، اور دنیا یہی مانتی ہے کہ سبب اس کے وجود کا جو بھی رہا ہو، ایک نئے قسم کا وائرس انسانی جسم کے اندر پھیلنے لگا جس کی اپنی خصوصیات تھی، یہ وبا عام ہو گئی ہے، یہ وبا عام ہو گئی ہے۔ یہ وہ تصور ہے جس تصور کو پہلے پہل پیش کیا گیا، اور آج تک دنیا اسی تصور کی بنیاد پر، کہ ایک وبا ہے، اس کی بنیاد پر یہ صورتحال پیدا ہوئی، لوگ بیمار بھی ہوئے، لاکھوں لوگ وفات پا گئے، اور یہ جو کچھ ہوا دنیا دیکھ رہی ہے۔ یعنی اس کے اپنے کچھ اسباب تھے، جیسے ہر بیماری کے پیچھے کچھ اسباب دنیا کو نظر آتے ہیں، دنیا اس کے پیچھے اسباب تلاش کر لیتی ہے، ایسے اسباب سے جڑی ایک بیماری کے طور پہ کچھ لوگوں نے اس کو پیش کیا، کچھ لوگوں نے اسے ایک دوسرا نام دیا، اور وہ دوسرا نام یہ کہ لوگوں نے کہا کہ چائنا اس وقت دنیا میں سپر پاور بننے کے لیے جو کوشش کر رہے ہیں، ان ممالک میں سے سر فہرست جو گنے چنے ممالک ہیں ان میں سے ایک ہے۔ چائنیز حکومت نے یہ دیکھا کہ وہاں کی اقتصادیات، یعنی وہاں کی اکانومی پر باہر کے لوگوں کا بہت زیادہ اثر ہے، قبضہ ہے، اس لیے باہر کے لوگوں کو بھگانے کے لیے خود چائنیز گورنمنٹ نے یہ وبا پیدا کی ہے، یعنی یہ جراثیم ان کے سائنٹسٹوں کی طرف سے لوگوں میں پھیلائے گئے ہیں تاکہ سارے کاروباری چائنا چھوڑ کر چلے جائیں اور اصل جو چائنیز ہیں وہ لوگ اس پر قابض رہے، تاکہ سپر پاور بننے کے وقت چائنیز حکومت کا، چینی قوم کا اس کے اپنے وسائل پر پورا اختیار رہے۔ میں اس پہلو پہ نہیں جانا چاہتا ہوں کہ یہ سب کانسپریسی تھی نہیں تھی، کس حد تک تھی نہیں تھی، یہ میرا موضوع نہیں، میں صرف آپ کو یہ مختلف پہلو گنا کر ایک اہم سبق یاد دلانا چاہتا ہوں۔ یہ دوسری تھیوری تھی، ایک تیسری تھیوری بھی لوگوں کے اندر عام ہوئی، اور وہ تھیوری یہ تھی کہ یہ کیمیکل وار کا ایک حصہ ہے، اصل میں یہ کچھ ملکوں کی سیکرٹ سروسز کے ذریعے کچھ کیمیکل ہتھیار تھا جسے دوسرے ملکوں میں پھیلانے یا اسے جو ہے ہلاکت لانے کے لیے لے جانا تھا، غلطی سے یہ چائنا کے اندر ایکسپوز ہو گیا، کسی طرح وہ احتیاط کے باوجود بھی ضائع ہو گیا اور وہ پبلک میں پھیل گیا، وہاں سے یہ بیماری عام ہوئی، یہ تصور بھی بہت سارے لوگوں نے پیش کیا ہے۔ وہیں کچھ لوگوں کے پاس ایک اور کانسپریسی کی تھیوری ہے، اور وہ یہ ہے
एल्यूमिनाटी एजेंडा जिसे कहते हैं, आप जानते हैं सोशल मीडिया से जुड़े लोगों के लिए इस्तेला नई नहीं है। इसका मुख्तसर तसव्वुर यह है कि दुनिया के अंदर कुछ लोग हैं, खासतौर पर यहूदियों में से, वो लोग शैतान की इबादत, शैतान के पुजारी हैं और वो लोग दज्जाल के आने की तैयारी में हैं पूरी तरह से। वो शैतान के पुजारी हैं, दज्जाल के मुंतजिर हैं, इसलिए कि दज्जाल खुद भी एक शैतान है और उसकी तैयारी में वो ये कोशिश कर रहे हैं कि दज्जाल के आने से पहले पहले पूरी दुनिया पर इनका कब्जा ऐसा रहे, इनका कंट्रोल ऐसा रहे कि जब वो आए तो सब के सब उसी शैतान के ताबे हो जाएं। मुख्तसर अल्फाज में ये कॉन्सेप्ट। अब इसी थ्योरी के तहत लोगों ने यहां तक कहना शुरू किया कि ये खामखा पैदा किया गया खौफ है, अब इसके बाद वैक्सीन के नाम पर या इसके ट्रीटमेंट के नाम पर हर इंसान के जिस्म में एक चिप दाखिल कर दी जाएगी जिसकी वजह से इंसानों पे वो कंट्रोल कर पाएंगे वगैरह वगैरह। ये एक थ्योरी है जो लोगों ने बहुत ज्यादा आम की हुई। एक तसव्वुर और भी है और वह तसव्वुर यह भी है कि लोग ये मानते हैं कि दवाओं के जो ताजिर हैं बैनुल अक्वामी सतह पर, आप इस वक्त जानते हैं दवाओं की बड़ी बड़ी कंपनियां, दवा साज कंपनियां, यकीनन ये सच्चाई अपनी जगह पे है कि बड़ी बड़ी दवा साज कंपनियां बैनुल अक्वामी राय आम्मा को कंट्रोल करने के सिलसिले में अपना किरदार अदा करती हैं। तो लोगों का तस्वुर यह है कि असल में दवा साज कंपनियों ने अपने प्रोडक्ट्स को बढ़ाने के लिए या फिर अपनी तिजारत को फरोख देने के लिए खामखा का यह वायरस फैलाया है या फिर वायरस के नुकसानदेह होने के सिलसिले में अफवाहें फैलाई हैं, WHO वगैरह को इस्तेमाल किया है, ये सारी बातें कही जाती हैं। हाजिर गिरामी, मैं ये सारी बातें आपके सामने जिक्र करके जो बात बताना चाहता हूं वो क्या है, जो सबक और सीख आपके सामने मैं इस वक्त दोहराना चाहता हूं वो क्या है, ये एक नमूना है। दुनिया के अंदर जब कभी कोई ऐसा हादिसा, ऐसा वाकया होता है तो लोग ऐसे ही असबाब तलाश करके इनको इंसानी मामलात का एक हिस्सा करार देकर भूल जाना चाहते हैं। याद रखो भाइयों, खैर और शर का खालिक सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला। ये बज़ाहिर हम और आप जो समझते हैं कि सिर्फ इंसानों का मामला, कोई मामला सिर्फ इंसानों का नहीं होता है, इसमें इंसान की मर्जी भी होती है, वो अपनी मर्जी से करता है, अपनी मर्जी से भले या बुरे का इख्तियार करता है, वो इकदाम करता है, वो अमल करता है, लेकिन असल में अल्लाह तबारक व ताला ही खैर और शर का खालिक होता है। दुनिया और आखिरत के अंदर, दुनिया के अंदर इस हकीकत को याद रखें, अल्लाह खालिकु कुल्ली शय व हुवा अला कुल्ली शय वकील। अल्लाह ताला ही हर चीज का पैदा करने वाला है और अल्लाह तबारक व ताला ही हर चीज पर, हर चीज का कारसाज है। भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर यह सीख हमेशा रहनी चाहिए। जिस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने जादूगर के बारे में यह बात कही कि जादूगर अपना जादू करता है लेकिन अल्लाह की मर्जी के बगैर वो किसी का नुकसान नहीं कर सकता, वमा हुम बिद्दारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज्निल्लाह, अल्लाह की मर्जी के बगैर वो किसी का नुकसान नहीं कर सकते। ऐसे ही आप इनमें से किसी भी थ्योरी को मानते हो, आप इनमें से किसी भी चीज को मानते हो, वो आपकी अपनी तहकीक है, वो आपकी अपनी तफसील है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि इन असबाब को तलाश करके हम मुतमईन हो जाएं, मुसब्बिबुल असबाब को भूल जाएं। दूसरे अल्फाज में जो सीख हम और आपको मिलती है वो ये कि इतने बड़े हादिसे और इतनी अजीम दुनिया के अंदर पेश आने वाली सूरत हाल को महज जाहिरी असबाब तक रोक लेना, जाहिरी असबाब से जोड़कर खत्म कर लेना, एक मोमिन का यह तर्ज अमल नहीं होता। वो ये बात जानता है कि रब की इस कायनात में पत्ता भी उसकी मर्जी के बगैर हरकत नहीं करता, और अगर अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी, अल्लाह तआला की इजाजत से यह हुआ है इस दुनिया के अंदर, तो फिर इसके पीछे अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत बड़ा पैगाम है, बहुत बड़ी सीख है। असबाब को देखकर, असबाब से मुआमलात को जोड़कर अल्लाह को, असबाब के खालिक को, और न सिर्फ असबाब के खालिक को बल्कि इन सारी चीजों के खालिक को भूल जाना, यह मोमिन का शेवा नहीं होता है। आप थियरी के नाम पर, इसकी हकीकत के नाम पर, इनकी बुनियाद के नाम पर जो चाहे आप तसव्वुर रखें, लेकिन यह कभी नहीं होना चाहिए कि हम और आप मुसब्बिबुल असबाब, खालिक अर्दो समा, मालिक कौनो मका, हमारे और आपके नफा और नुकसान के जुमला मुआमलात जिसके हाथ में, उस रब हकीकी को, उस अल्लाह जुल जलाल को हम और आप भूल जाएं।
ये सीधे सीधे आप ये बात याद रखें, सारी दुनिया में नफा और नुकसान के मामलात सुबह से शाम तक चलते रहते हैं, नफा और नुकसान ही के पीछे ये सारी दुनिया दौड़ रही है। ये शैतान और इंसान का खेल, ये इंसान और इंसान का खेल, ये सारी दुनिया इसी नफा और नुकसान के चक्कर में पड़ी है। लेकिन हर छोटा बड़ा नफा, हर छोटा बड़ा नुकसान उस रब्बे जुल जलाल की मर्जी के बगैर नहीं होता है। और अगर नफा हो रहा है उसके पीछे भी उसकी कोई हिकमत है, और नुकसान हो रहा है उसके पीछे भी उसकी कोई हिकमत है। अगर नुकसान हो रहा है वह अदल पर मबनी है, वो उसका इंसाफ है, और अगर फायदा हो रहा है वह अदल भी है, वह अल्लाह ताला का फजल भी है। इसीलिए भाइयों ये बात याद रखना, आज दुनिया के साथ, हमारे साथ, आपके साथ यह सब कुछ हुआ है, यह अल्लाह तबारक व तआला का अदल है। हमने वो असबाब फराहम की, हमारी और आपकी जिंदगी में वो चीजें थीं या वो हैं या वो असबाब थे जिसकी वजह से हम और आप इस सूरत हाल के मुस्तहिक करार दिए गए। अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुआमला अदल पर होता है जब सजा देने की बात होती है, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुआमला फजल पर होता है जब इनाम देने की बात होती है। दूसरी सीख या दूसरा सबक जो मुझको और आपको मिला वो क्या है? वो सबक ये है कि असबाब से इन हादिसात को जोड़कर मुसब्बिबुल असबाब को न भूलो। असबाब से इन हादिसात और वाकियात को जोड़कर इन असबाब और उनके नताइज के खालिक को न भूलो। ये वो सबक है जो हम और आपको याद रखना चाहिए। और ऐसा जिंदगी में बहुत होता है, कोई भी नुकसान हुआ हम कहते हैं फुला ने ऐसा किया इस वजह से, ऐसा हुआ फुला ने किया इस वजह से हुआ, लेकिन ये मेरे साथ हुआ वो नहीं भी तो हो सकता था। दुनिया में हजार ताजिर तिजारत करते हैं, 100 ताजिरों को नुकसान हो, माफ कीजिए, 100 ताजिरों का नुकसान हो और 900 ताजिरों का फायदा हो, 100 ताजिर सिर्फ असबाब तलाश कर बैठ जाए, वही असबाब तो 900 ताजिरों के पास भी थे। खालिक को क्यों भूल जाते हो? नफा नुकसान के मालिक रब्बे जुल जलाल को क्यों भूल जाते हो? एक मोमिन का ये शेवा नहीं होता है। तो दूसरी सीख या सबक मुझको और आपको ये मिला कि हम और आपको मुसब्बिबुल असबाब को नहीं भूलना चाहिए, खालिक अर्ज़ो समा को नहीं भूलना चाहिए, अल्लाह जुल जलाल को नहीं भूलना चाहिए, और उसके पीछे जो उसके मकासिद हो सकते हैं उनको हम और आपको हमेशा याद रखना चाहिए। यह दूसरी सीख मुझको और आपको मिली। तीसरी चीज या तीसरा सबक जो मुझको और आपको मिलता है वो ये कि अल्लाह तबारक व ताला जब भी निशानियां भेजता है तो अल्लाह तबारक व ताला लोगों को तंबीह करता है। अल्लाह की निशानियां अल्लाह की तंबीह होती हैं। पिछली कौमों का ये मामला था कि अल्लाह तबारक व ताला उनके पास भी निशानियां भेजता था। जब कभी वह कौमें नाफरमानी करती, सरकशी करती, अल्लाह तबारक व तआला से बगावत करती, अंबिया अलैहिस्सलाम के साथ और उनके दीन पर अमल करने के मामले में मुखलिस ना होती, अल्लाह ताला की तरफ से बतौर निशानी तंबीह के निशानियां आती और फिर बड़े अजाब के जरिए उन कौमों को हलाक कर दिया जाता था। इस कौम के सिलसिले में अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम की दुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ करने की वजह से ये जरूर फैसला कर दिया कि एक उमूमी अजाब से पूरी कौम को खत्म कर दे, ऐसा अल्लाह तबारक व ताला नहीं करेगा। लेकिन वो जो पिछली कौमों में अल्लाह ताला की सुन्नत थी कि अल्लाह ताला बतौर याद दिहानी के, बतौर निशानी के अल्लाह तबारक व ताला निशानियां भेजता रहता है, वो सुन्नत अल्लाह ताला की आज भी जारी है। और अल्लाह तबारक व ताला वक्तन फवक्तन ऐसी निशानियां भेजता रहता है कि जिनकी रोशनी में अल्लाह तबारक व ताला हम और आपको बहुत कुछ भूली बसरी बातों को याद दिलाना चाहता है, वो तंबीह करना चाहता है, वो तौबा का मौका देना चाहता है, उसकी तरफ पलट कर आने का मौका देना चाहता है, उसको पहचानने की दावत दे रहा है, उसके अंबिया के पैगाम को फिर से याद करने की तौफीक, याद करने की तरगीब दिला रहा है। अल्लाह तबारक व ताला की निशानी अल्लाह तबारक व ताला की याद दिहानी होती है। यह तीसरा अहम सबक है जो हम और आपको याद रखना चाहिए। सुभान अल्लाह भाइयों, आप और मैं सोचकर अगर देखें ये अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से दिखाई जाने वाली निशानियां हमारे और आपके दिलों की गफलतों का इलाज है, हमारे और आपकी जिंदगी के अंदर पाई जाने वाली बेराहरवी पर तंबीह है, हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर पाई जाने वाली
اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بغاوت ہے اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک قسم کی یاد دہانی ہے کہ کہیں ہم اور آپ اپنے آپ کو اور ان مسائل کی حقیقت کو بھول نہ جائیں. میں نے آپ کے سامنے منافقین کے سلسلے میں جو آیت کریمہ پڑھی, اللہ تعالیٰ نے منافقین کا یہی طرز عمل بتلایا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولا يرون انهم يفتنون في كل عام مره او مرتين ثم لا يتوبون, کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم ان کو آزماتے ہیں یا یہ لوگ آزمائے جاتے ہیں سال میں ایک یا دو مرتبہ, ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون, نہ توبہ کرتے ہیں نہ ہی عبرت حاصل کرتے ہیں. یہ جو مقصد تھا, اللہ تبارک و تعالی کی نشانیاں یاد دہانی ہوتی ہیں, اس یاد دہانی سے وہ فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے فرعون اور اس کی قوم کی ہلاکت کا تذکرہ فرمایا, برباد ہونے والی قوم یا قوموں کا تذکرہ فرما کے اللہ نے کہا وما نرسل بالآیات الا تخویفا, ہم نشانیاں بھیجتے ہیں تو محض ڈرانے کے لیے بھیجتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوف دلانے کے لیے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے یاد دہانی کروانے کے لیے نشانیاں آتی ہیں. یاد رکھو بھائیو, یہ جو واقعات, یہ حادثات, یہ جو مسائل ہماری اور آپ کی زندگی میں پیش آتے ہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یاد دہانی ہوتے ہیں. ایک لفظ میں اگر کہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیاں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہم اور آپ کو یاد دہانی کروا رہی ہیں. اب اللہ تعالیٰ کی اس یاد دہانی کا معاملہ کیا کے مقابلے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کی طرف پلٹنا چاہیے, اپنے گناہوں کا محاسبہ کرنا چاہیے, اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے, اپنی صبح و شام کا محاسبہ کرنا چاہیے, اپنی تجارتوں کا محاسبہ کرنا چاہیے, اپنے معاملات کا, اپنے اخلاق کا, اپنے کردار کا محاسبہ کرنا چاہیے, اور کثرت سے اللہ کے سامنے توبہ کرنا چاہیے, اللہ کے سامنے گڑ گڑانا چاہیے, اللہ تعالیٰ کے سامنے استغفار کرنا چاہیے. یہ نشانیاں ہیں جو یاد دہانی کروا رہی ہیں. ان نشانیوں سے یاد دہانی جو کی جا رہی ہے اس کا نتیجہ یہ ظاہر ہونا چاہیے کہ ہم اور آپ کثرت سے توبہ و استغفار کریں. سبحان اللہ, ہلاک ہونے والی قوموں کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہی بات یاد دلائی. اللہ نے فرمایا فلولا اذ جاءہم بأسنا تضرعوا, ایسا کیوں نہیں ہوا کہ جب ہماری پکڑ, ہمارا عذاب ان کو لاپ آ پکڑا, تضرعوا کہ وہ گڑ گڑاتے. جب عذاب آنے لگا تھا, جب ہماری پکڑ ان کے پاس آئی, جب ہماری سزائیں ان کے پاس آئیں, یہ گڑ گڑاتے کیوں نہیں؟ یہ اللہ کی طرف لوٹ کر آتے کیوں نہیں؟ یہ توبہ کرتے کیوں نہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آتے کیوں نہیں ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا سوال ہے. اللہ بے نیاز ہے, اللہ تعالیٰ کو ضرورت نہیں, لیکن یہ ہماری اور آپ کی عقلوں کا ماتم نہیں تو اور کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نشانیاں دکھلاتا ہے قبل اس کے کہ موت کے ایک جھٹکا, موت کے ایک جھٹکے سے اللہ سب کچھ چھین لے, اس سے پہلے پہل اللہ تعالیٰ یہ نشانیاں دکھلا رہا ہے تاکہ ہم اور آپ توبہ و استغفار کر کے لوٹ کر آئیں. یہ یاد دہانی ہے, یہ تنبیہ ہے, یہ ہماری اور آپ کی غفلت کے شکار دلوں پر, دماغوں پر, کانوں پر, آنکھوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دی جانے والی ایک دستک ہے کہ اب تو سنبھل جاؤ, کم از کم یہ نشانیاں دیکھ لو, تمہارے سارے اسباب رہ کر بھی تم کیسے ہو. آج اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس چھوٹی سی مخلوق کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو پیغام دیا, اس پیغام کو سمجھنے کی کوشش کرو. وما نرسل بالآیات الا تخویفا, ہم نشانیاں تو بھیجتے ہی یاد دہانی کے طور پر ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ یاد دہانی ہے جو ہم اور آپ کو کروائی جا رہی ہے. تو یہ تیسرا سبق یا تیسری سیکھ کرونا نے جو ہم اور آپ کو دیا وہ یہ کہ اللہ کی نشانیاں اللہ کی یاد دہانی ہوتی ہے, اللہ کی تنبیہ ہوتی ہیں. اس یاد دہانی اور تنبیہ کو, یاد دہانی اور تنبیہ سمجھنا, یہ ہماری اور آپ کی زندگی کے لیے ملنے والی سیکھ ہے, سبق ہے جو ہم اور آپ کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. ایک چوتھا سبق بھی ہم اور آپ کو یہاں سے ملتا ہے, اور وہ سبق کیا ہے؟ کرونا کی اس وبا نے اور لاک ڈاؤن کی اس صورتحال نے ہمارے سامنے یہ بات رکھی کہ کرونا کے اندر کئی قسم کے لوگوں کی وفات ہوئی, ہر قسم کے لوگوں کی وفات ہوئی, نیک لوگوں کی بھی وفات ہوئی, نامدار لوگوں کی بھی وفات ہوئی, گمنام لوگوں کی بھی وفات ہوئی, فاسق و فاجر بے دین قسم کے لوگوں کی بھی وفات ہوئی, اہل ثروت کی بھی ہوئی, فقراء کی بھی ہوئی, یہ بھی ہم نے دیکھا وفات کی شکل میں. اور وہیں ہم اور آپ نے
लॉकडाउन में यह भी देखा कि हर किस्म के लोगों का नुकसान होता नजर आया। इस वक्त दुनिया के जो सरमायादार किस्म के लोग हैं उनकी बात ना करें कि वो तो लूटने के लिए थे, लूटने के हिसाब से उनके माल में अल्लाह ताला ने इजाफा किया, लेकिन उमूमी इंसानों की अगर बात करें, एक आम इंसान की हैसियत से बात करें, समाज का हर तबका इससे मुतासिर हुआ। यहां हम और आपको एक सीख मिलती है, और वो सीख क्या है? एक ही जैसी सूरत हाल से दो चार होने वाले लोग सब एक जैसे नहीं होते। अक्सर ऐसा होता है हादिसे में होने वाली मौत को हम और आप बुरी मौत मान लेते हैं। किसी भी मुनासिबत से तूफान आया, सैलाब आया, लोग बह गए, लोग हम समझते हैं सब गुनहगार लोग थे, सब पाक हो गए। नहीं, ऐसा नहीं होता। यह सीख कोरोना की वबा ने हम और आपको दी कि एक जैसे अंजाम से दो चार होने वाले लोग एक जैसे हो यह जरूरी नहीं होता। एक ही जैसी सूरत हाल से दो चार होने वाले लोग एक जैसे हो यह जरूरी नहीं होता, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की हिकमतें, अल्लाह तबारक व तआला की मसलहतें अल्लाह तबारक व तआला ही बेहतर जानता है। काफिर, अल्लाह ताला के नाफरमान, सरकश, यकीनन ये अल्लाह ताला की पकड़ उनके हक में होती है। एक आम मोमिन जिसकी जिंदगी में आजमाइश आई, आकर गुजर गई, ये उसके लिए आजमाइश थी, ये उसके लिए हो सकता है उसके गुनाहों का कफारा रही, जो गुनाह कर चुका था उसके लिए कफारा था, या आजमाइश के जरिए अल्लाह ताला उसके दरजात बुलंद करना चाहता था। और जो लोग इस वबा में वफात पा गए हैं, एक हदीस की रोशनी में अहले इल्म ने इसको तो शहादत की मौत करार दिया। ये जो सबक है कि एक जैसी सूरत हाल से दो चार हो लेकिन सब एक जैसे ना हो, यह हमारी और आपकी जिंदगी के लिए बहुत बड़ा सबक है। हम और आप अक्सर देखते हैं कई ताजिर, अच्छे ताजिर होते हैं, अचानक सबकी तिजारत डूब जाती है। हम कहीं ना कहीं यह मान लेते हैं कि सब के सब कुछ ना कुछ गड़बड़ किए होंगे तभी अल्लाह ने दौलत छीन ली। कई लोग होते हैं वो बीमार हो जाते हैं, हम ये मान लेते हैं बहुत बड़े बड़े गुनाह किए होंगे, दुनिया में पारसा बन के घूमता था, पता नहीं क्या गुनाह थे कि अल्लाह ताला ने ऐसी मौत इसे दी या ऐसी बीमारी में मुब्तला किया। किसी भी परेशानी से दो चार होते इंसान को देखकर हम ये मान लेते हैं कि वह बुरा ही है। ऐसा जरूरी नहीं है, वो नेक भी हो सकता है, वो बुरा भी हो सकता है। वो ऐसा इंसान है जो नेकी और बुराई दोनों रखता है। अल्लाह ने उसको गुनाह को माफ करके उसके दर्जे बुलंद करने के लिए उसे आजमाया। जिंदगी के ये मामलात, ये बहुत बड़ी सच्चाई, बहुत बड़ी सीख है। इसीलिए आप देखें कोरोना की इस वबा में वक्त के मुत्तकी इंसानों का भी इंतकाल हुआ, जलीलुल कद्र उलमा का भी इंतकाल हुआ, अस्हाबे सरवत का भी इंतकाल हुआ, बहुत सारे फनकारों का भी, जो दीनदार हो या बेदीन हो या किसी भी किस्म की काबिलियत रखने वाले लोग हों, ऐसे भी बहुत सारे लोगों का इंतकाल हुआ। वहीं आम लोगों का इंतकाल हुआ, आपके अपने करीबी रिश्तेदारों का भी हुआ, परायों का भी हुआ, पड़ोसियों का भी हुआ, दूर के लोगों का भी हुआ, हर किस्म के लोगों का इंतकाल हुआ। एक ही जैसी सूरत हाल में जीने वाले सब एक जैसे नहीं होता है। कोई अल्लाह की तरफ से सजा भुगत रहा होता है, कोई अल्लाह ताला की तरफ से अपने गुनाहों की मुआफी हासिल कर रहा होता है, कोई अल्लाह ताला की तरफ से रफ़े दरजात यानी बुलंदी दरजात का सबब बन रहा होता है, कोई अल्लाह ताला की तरफ से इनामो इकराम से नवाजा जा रहा होता है। मैं आपको दो हदीसों का हवाला देता हूं जो ये सबक मुझको और आपको सिखलाती हैं कि बज़ाहिर एक जैसी सूरत हाल से दो चार होने वाले हकीकत में एक जैसे हो ये जरूरी नहीं होता। दो हदीसों का हवाला आपके सामने देता हूं। सबसे पहली हदीस माई आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत फरमाती, सही बुखारी की रिवायत थी, फरमाती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताऊन के बारे में पूछा। याद रखें, ये बात अहले इल्म ने सराहत के साथ लिखी है कि ताऊन एक अलग वबा है और ये कोरोना की वबा एक अलग वबा, दोनों वबा हैं लेकिन ये अलग नौईयत की वबा है, ये अलग नौईयत की वबा है। यहां कुछ मसाइल दोनों के मुश्तरक हैं, वहीं कुछ मसाइल ताऊन के साथ खास हैं, कुछ मसाइल इस कोरोना की वबा के साथ खास हैं, उसकी तफसील का मौका नहीं। लेकिन जिन मसाइल में इश्तराक अहले इल्म ने नोट किया या अहले इल्म ने जो है उसे दर्ज किया, उनमें से एक ये भी है कि माई आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा की इस हदीस की रोशनी में इस ताऊन के अंदर माफ कीजिए, इस कोरोना, नोट कर लिया, इस कोरोना की वबा में वफात पाने वाले लोगों को अहले इल्म ने शहीद के दर्जे में शुमार किया। यह बात अहले इल्म की राय है। हदीस क्या है?
مائی عائشہ کہتی ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے طاعون کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ عذاب یبعثہ اللہ علی من یشاء, کہا طاعون تو اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے جس پہ چاہے اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے, یعنی جو بھی اللہ تعالیٰ جس کو بھی سزا دینا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر بھیجتا ہے. لیکن اللہ نے, اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا, مائی عائشہ کہتی ہیں وَإِنَّ اللَّهَ جَعَلَهُ رَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ, لیکن یہی وبا جب مومن پر آتی ہے تو یہ مومن کے لیے رحمت ہوتی ہے. سبحان اللہ, یہ اللہ کا عذاب ہے لیکن جب مومن پر آتا ہے, ایمان والے پر یہ چیز آتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوا کرتی ہے. آگے اللہ کے نبی نے یہ بھی بیان فرمایا لَيْسَ مِنْ أَحَدٍ يَقَعُ الطَّاعُونُ فَيَمْكُثُ فِي بَلَدِهِ صَابِرًا مُحْتَسِبًا يَعْلَمُ أَنَّهُ لَا يُصِيبُهُ إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَهُ إِلَّا كَانَ لَهُ مِثْلُ أَجْرِ شَهِيدٍ, کا کسی جگہ پہ طاعون اگر پھیل جائے تو جو کوئی بندہ صبر کرے یعنی وہیں رہے, اپنے آپ کو روکے رکھے اور اس بات پر ایمان رکھے کہ جو کچھ اللہ نے لکھا وہی میرے نصیب میں ہونے والا ہے, تو وہاں رکے رہنے والے کو اللہ تعالیٰ ایک شہید کا ثواب عطا فرماتا ہے. سبحان اللہ, اسی حدیث کا آغاز دیکھو, اسی حدیث کا انجام دیکھو. حدیث کی ابتدا میں طاعون اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا عذاب قرار دیا, اور اللہ کے نبی نے اسی حدیث کے اختتام میں یہ کہا کہ جو اس میں مبتلا کر کیا جاتا ہے, اس ماحول میں رہتا ہے, صبر کرتا ہے, تو اسے شہید کے درجے کا حامل قرار دیا, اس کے اجر کا حامل قرار دیا. کتنی بڑی بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. پتہ کیا چلا؟ معلوم یہ ہوا کہ ایک ہی جیسی صورتحال سے دوچار ہونے والے لوگ سب ایک جیسے ہوں یہ ضروری نہیں ہوتا. اس لیے زندگی میں کبھی کسی واقعے, کسی حادثے کو دیکھ کر آدمی یا کسی بھی شخص یا کسی بھی مرد عورت کے تعلق سے کوئی غلط یا صحیح رائے قائم مت کرو. کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالی کسی آدمی کو نیکی میں بہت آگے بڑھا دیتا ہے, دیکھنے میں نظر آتا ہے بہت آگے, لیکن شاید اس کی کسی اچھائی کا بدلہ اللہ دیتا ہے جس کو وہ ریاکاری کے ذریعے برباد کر لے آگے جا کر. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بظاہر ایک سخت آزمائش سے گزر رہا ہے, لیکن ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کی معافی کا سبب بنا رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے رفع درجات کا سبب بنا رہا ہے. تو سیکھ یہ ملی, سبق یہ ملا کہ ایک ہی جیسی صورتحال سے گزرنے والے لوگ سب ایک نہیں ہوا کرتے. کرونا نے یہ سبق ہم اور آپ کو بڑے اچھے سے پڑھایا ہے, بڑے اچھے انداز میں سمجھایا ہے. یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کی روشنی میں بھی ہم اور آپ کو ملتی ہے. صحیح بخاری ہی کی روایت ہے, مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پیشین گوئی فرمائی. ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ نے کعبۃ اللہ سے متعلق ایک بات یہ بھی بیان فرمائی کہ آپ نے فرمایا کہ ایک لشکر کعبۃ اللہ کو ڈھانے کے لیے آئے گا, اس کی طرف بڑھتا ہوا آئے گا. جب وہ لشکر بیدا پر پہنچے گا, اونچی جگہ پہ, زمین کے اونچے حصے پر پہنچے گا بیدا, تو یخصف بأولہم وآخرہم, تو وہ جو حصہ وہ علاقہ ہوگا تمام کے تمام لوگ اس میں دھسا دیے جائیں گے. مائی عائشہ کہتی میں نے کہا اللہ کے رسول کیسے ایسے ہوگا کہ ان میں سے بہت سارے لوگ تو ایسے بھی تو ہو سکتے ہیں جو دل سے نہ آئے ہوں, وہ دل سے شریک نہیں ہوئے بلکہ زبردستی آ گئے ہیں, یا دوسری روایتوں سے ایسے بھی پتہ چلتا ہے کہ غالباً مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مفہوم یہ بھی تھا کہ جس علاقے سے وہ گزر رہے ہیں اس علاقے میں کچھ لوگ وہاں رہنے والے معصوم بے گناہ بھی تو ہو سکتے ہیں. اس قسم کی بات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دھسا تو سب دیے جائیں گے, سب کے سب دھسا دیے جائیں گے. ثم یبعثون علی نیاتہم, لیکن روز قیامت اٹھائے جائیں گے تو سب ایک جیسے نہیں ہوں گے, ہر ایک کی نیت کے مطابق اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ معاملہ کرے گا. معلوم کیا ہوا؟ ایک جیسی صورت حال سے دوچار ہوں گے, دھسا دیے جائیں گے, لیکن روز قیامت اٹھائے جائیں گے تو اپنی اپنی نیت کے حساب سے ان کو اجر ملے گا, سب ایک جیسے ایک درجے کے نہیں شمار کیے جائیں گے. یہ چوتھا سبق ہے جو کرونا نے ہم اور آپ کو بڑے اچھے انداز میں سکھایا. آپ نے اور ہم نے دیکھا کہ جس کو کہتے ہیں موت کسی میں فرق نہیں کرتی, موت کسی میں فرق نہیں کرتی, یہ چیز ہم نے اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھی اور ہم اور آپ نے اس کو جو ہے بہت نزدیک سے محسوس کیا اور آج بھی محسوس کر رہے ہیں. حاضرین گرامی, کرونا نے ہم اور آپ کو جو سبق سکھائے ہیں ان میں سے کچھ پہلو مثبت بھی ہیں,
कुछ सबक मुस्बत सबक भी हैं, अच्छे सबक भी कोरोना ने हम और आपको सिखाए हैं। हम और आपको कोरोना ने यह बात याद दिलाई है कि कोरोना अल्लाह ताला की रहमत भी हो सकती है। कैसे? आप सोच रहे होंगे ये कितना अजीब व गरीब जुमला। नहीं, ये ऐसा नहीं। शर शर ही होता है, लेकिन शर में खैर का एक पहलू भी हुआ करता, या खैर के चंद पहलू भी हुआ करते। ये मुसीबत थी, ये मुसीबत है, ये आजमाइश थी, ये अल्लाह ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी निशानी थी, जैसे अब तक हम जिक्र करते आए हैं। लेकिन कोरोना का एक पहलू ये भी है कि इस चीज ने हमें बहुत सारी मुस्बत चीजें भी दिखलाई हैं, और उन्हीं में से एक अहम पहलू है अल्लाह तबारक व तआला की रहमत का मजहर। इसे हम देखते हैं, हम ये देखते हैं कि इस कोरोना से जो नुकसान हुआ, उसके बाद लॉकडाउन की वजह से जो नुकसान हुआ वो तो हुआ ही, उसको तस्लीम करते हुए अगर हम देखना चाहें तो कोरोना ने ये सबक हमें सिखाया, याद दिलाया कि शर के अंदर भी खैर के बहुत सारे पहलू निकल आते हैं। अक्सर नुकसान के अंदर भी बहुत बड़ी सीख हम और आपको मिलती है। हमारी और आपकी जिंदगी के लिए कितना बड़ा सबक है कि हम और आप ये देखें कि जिंदगी में नुकसान उठाकर भी आदमी बहुत कुछ सीखता है। और सच्चाई मैदान की यही है कि आदमी जहां से फायदा कमाता है वहां से उतनी बड़ी सीख नहीं लेता जितना उस जगह से लेता है जहां से उसे नुकसान हुआ हो। जिंदगी में जो तल्ख तजर्बात होते हैं, जिंदगी में आदमी मुश्किलात और मसाइब में जब घिरता है, वहां का सबक आदमी को जितना ठोक बजा के ठीक ठाक कर देता है, जितना आदमी संभल जाता है संवर जाता है, उस कदर ज्यादा कहीं और संभलता नहीं है। बिल्कुल इसी तरह कोरोना ने हम और आपको, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी मुश्किल थी, बहुत बड़ी आजमाइश थी, और अल्लाह हिफाजत फरमाए, हम और आपके गुनाहों की शायद सजा भी हो, अल्लाह हम सब पे रहम फरमाए, हमारी मगफिरत फरमाए, लेकिन इस बीमारी ने हमारे और आपके सामने खैर के पहलू भी रखे। और खैर के उन पहलुओं में से एक पहलू वो भी है कि ये कोरोना बाज एतबार से हमारे और आपके हक में रहमत भी साबित हुआ। वो कैसे कैसे रहमत साबित हुआ? सबसे पहले तो ये कि हम और आप जो इस दुनिया में मशगूल थे, हम और आप दुनिया में डूब गए थे, हमारे और आपके अतराफ अकनाफ बस्ती में जनाजे उठ रहे हैं, लेकिन जनाजे भी हमारी और आपकी जिंदगी का, रोजमर्रा के मामूलात का एक हिस्सा बन गया। आप और मैं ये बात शायद महसूस करें, अपने गिरेबान में झांक कर थोड़ी देर देखें कि मौत से बड़ा जो है नसीहत करने वाला कोई नहीं होता। कफा बिल मौत वाइज़ा, मौत से बड़ा कोई वाइज कोई नसीहत करने वाला नहीं होता। लेकिन वहीं यह भी सच्चाई है, समाज का एक बड़ा तबका ऐसा है जिन पर दुनिया का जंग इस कदर ज्यादा चढ़ा हुआ है, दिलों पर इस कदर ज्यादा जंग बैठा हुआ है कि मौत भी नसीहत के लिए काफी नहीं हो रही है। ऐसे माहौल में अल्लाह तबारक व तआला ने कोरोना के जरिए ये जो मौतों का सिलसिला शुरू किया, इस चीज ने अच्छे अच्छों को हिला कर रख दिया है। जिंदगी की बेसबाती, जिंदगी की गैर यकीनी सूरत हाल का आदमी को बड़े अच्छे से अंदाजा हुआ। हर आदमी इस कदर ज्यादा डरा हुआ, सहमा हुआ, इस कदर ज्यादा अपने आप में अंदर से हिला हुआ है कि आदमी को लगता है कि कोई भरोसा नहीं कि कब चला जाए। मेरे सामने बहुत सी मिसालें, हमारे आसपास चलने फिरने वाले, उठने बैठने वाले, हमारे अपने मुतअल्लिकीन में, दोस्त में, अहबाब में, पड़ोसियों में, आसपास के लोगों में अगर हम देखें, आपकी जिंदगी में भी नजर आएंगे जो लोग ये कह रहे थे मौत का कोई भरोसा नहीं है, किसी भी लम्हे मौत आ सकती है, मुझे भी आ सकती है, आपको भी आ सकती है। कितनी ऐसी मिसालें हैं। कल शाम एक नौजवान से मिलते हैं, हट्टा कट्टा नौजवान है, तगड़ा नौजवान है, तवाना है, आज से पहले कोई बीमारी उसे छूकर नहीं गुजरी है। बसावकात ऐसे भी सुने साल साल तक जुकाम तक जिनको नहीं हुआ है, सर दर्द नाम की कोई चीज जिंदगी में देखी नहीं, ऐसे हट्टे कट्टे मजबूत नौजवान एक दिन बीमार होते हैं, दूसरे दिन खत्म हो जाते हैं। वो पड़ोसी कल जो हमारे साथ हमारे बाजू रहता था, आज अचानक घर खाली करके अपनी आखिरत सिधार चुका है। वो मुसल्ली जो हमारे साथ अपनी सफों में खड़ा रहता था, हमारे सामने खुतबे में बैठकर दर्द सुना करता था, खुतबा सुना करता था, या बसा औकात वो उलमा जो मिंबर व मेहराब से हमसे खिताब कर रहे थे, वो उलमा कल थे आज नहीं है। किस कदर मौत ने हम और आपको हमारी जिंदगी की बेसबाती का यकीन दिला दिया है। इस नाहिए से अगर देखें, अगर इस मौत अमवात के इस कसरत ने,
اموات کے اس تسلسل نے ہم اور آپ کو اگر اندر سے ہلا دیا ہے، ہم اور آپ کی زندگی کے اندر وہ جو غفلت کے پردے پڑے ہوئے تھے ان کو ہٹا دیا ہے، ہم اور آپ اپنے آپ کی زندگی کی بے یقینی کے یقین میں مبتلا ہوئے ہیں، تو پھر ہم اور آپ یوں سمجھیے کہ ہم اور آپ، نوٹ کر لیں، ہم اور آپ اس زندگی کی بے یقینی کے یقین کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، تو پھر یقین مانیے کہ یہ کرونا ہمارے اور آپ کے لیے رحمت ثابت ہوا ہے. سبحان اللہ، دنیا بیس کی اس بے ثباتی کا اندازہ ہر اس موقع پہ لگتا ہے جب کبھی ایسی کوئی وبا پھیلتی ہے. حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ، جانتے ہیں آپ سبھی حضرات اکثر و بیشتر ان کا نام ہر اس درس میں سنتے ہیں جو علمی درس ہو، ابن حجر رحمت اللہ علیہ کا نام آتا ہے. ان کے اپنے دور میں 842 ہجری 848 ہجری میں تقریباً وہ ایک وبا عام ہوئی تھی، یہ 852 ہجری میں وفات پانے والے. ان کی اپنی زندگی میں جو وبا عام ہوئی تھی اس وبا کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک عجیب بات انہوں نے لکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا کہ ایک دن میں وراثت 9 گھروں میں منتقل ہوئی، ایک دن میں وراثت 9 گھروں میں منتقل ہوئی. اس جملے کو سمجھنے کے لیے آپ کو ذرا جو ہے گہرائی میں جانا پڑے گا. ایک آدمی مر رہا ہے، اس کا مال اس کے بیٹوں کو اور اس کی بیوی کو، اس کی وفات کے ساتھ وہ وارث ہو جاتے ہیں. اب بیوی اس گھر کی نہیں رہی وفات کے بعد، اب اس کا مال اس کی اپنی اولاد میں جائے گا، پھر بیٹے کا انتقال ہو اور ان کی بیوی ہو تو مال ان کی طرف جائے گا. یوں سمجھیے کہ ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد وراثت منتقل ہوتے ہوتے ایک دن میں 9 گھروں میں وراثت منتقل ہوتے ہم نے دیکھی. اس قدر زیادہ کثرت سے اموات ہوئی، یہ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے. مختصر الفاظ میں یوں کہیے کہ کرونا کا ایک سبق یہ بھی ہے، کرونا کا ایک سبق یہ بھی ہے کہ اس کرونا نے بے ثباتی کے یقین کو ہمارے بڑھا دیا ہے. دنیا کی بے ثباتی یا دنیا کی جو بے یقینی ہے اس پر ہمارے یقین کو مضبوط کیا ہے، کرونا کا یہ بھی سبق ہے. یہ ہوا پانچواں سبق. چھٹا سبق جو اس کرونا اور لاک ڈاؤن نے ہمارے اور آپ کے سامنے رکھا، جو ہم اور آپ نے اپنی زندگی کے لیے سیکھا، وہ ہے نعمتوں کا احساس ہم اور آپ کو بہت ہوا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں میں جیتے ہوئے، اٹھتے بیٹھتے ہوئے، چلتے پھرتے ہوئے، ان نعمتوں کا استعمال کرتے ہوئے ہم کہیں نہ کہیں ان نعمتوں کی قدر و قیمت بھول گئے تھے. یہ جو زمین میں چلنے پھرنے کی آزادی ہے کتنی بڑی نعمت ہے، ہم بھول گئے تھے. ہم نے وہ منظر بھی دیکھا کہ انسان پنجروں میں قید تھے، جانور بلکہ وحشی جنگلی جانور سڑکوں پہ نکلے ہوئے نظر آ رہے تھے. کتنی بڑی نعمت ہے یہ آزادی سے چلنے پھرنے والا ماحول جو اللہ تعالیٰ نے دیا. ہم بھولے ہوئے تھے اس نعمت کو، اس کی قدر و قیمت کو. اس کرونا اور لاک ڈاؤن کی صورتحال نے اس نعمت کا احساس دلایا ہے. کتنی نعمتیں ہیں جن سے ہم اور آپ مالا مال تھے، اس کرونا کی وجہ سے ہم اور آپ کو جو بھولا ہوا سبق ہے وہ یاد آیا. کتنے ایسے بھائی تھے جن کے پاس مسلسل بہترین کاروبار چل رہا تھا، ان کو لگتا تھا یہ روٹین ہے، صبح جاتا ہوں شام آتا ہوں، کاروبار بھی رہتا ہے، مشغولیت بھی رہتی ہے، جیب بھر کر پیسہ بھی چلا آتا ہے، اور اس نعمت کو نعمت سمجھنے سے محروم ہو گئے تھے. کرونا میں لاک ڈاؤن کی مار پڑی، اچھے اچھوں کی تجارت ڈوب گئی، اچھے اچھوں کے روزگار ڈوب گئے. لوگوں کو پتا چلا یہ کتنی بڑی نعمت ہے، یہ کتنی بڑی نعمت ہے. اس کا احساس لوگوں کے اندر پیدا ہوا، ان نعمتوں کا احساس پیدا ہوا، اور وہیں یہ احساس بھی ہمارے اور آپ کے اندر پیدا ہوا کہ دنیا کی بڑی سے بڑی نعمت ہمیشہ رہنے کی نہیں، ساری نعمتیں چھن جائے گی، سب چھوڑ کر جانا ہے، اور ایسے چھوڑ کر جاؤ گے کہ ساری نعمتیں تمہارے پاس ہوں گی، تمہارے کام کی نہیں رہ جائیں گی. آپ کو بتاؤں، ایسی بھی صورتحال تھی، لوگوں کے پاس پیسہ تھا، وہ خرچ کرنا چاہتے ہیں، ذرائع نہیں تھے ان کے پاس. وہ جو ہوٹلنگ کیا کرتے تھے، ہوٹلوں میں جا کر کھانے پینے کے عادی، ان کا ایک ہفتہ اس کے بغیر نہیں گزرتا تھا، ایک ان کا مہینہ بغیر کسی خارجی سفر کے نہیں گزرتا تھا.
ऐसे देखा गया कि जेब में पैसा है, दिल में इरादा है, लेकिन लॉकडाउन की सूरत हाल ने या वबा के खौफ ने लोगों को ऐसा मजबूर बना दिया है कि नेमत होकर भी नेमतें छिन गई हैं। भाइयों, मैं तफसील में जाना नहीं चाहता, नेमतों का एहसास, किस किस नेमत का एहसास इस कोरोना की वबा और लॉकडाउन की सूरत हाल ने करवाया है, आप और मैं इस बात से बखूबी वाकिफ हैं। अगर हम इसको महसूस कर सकें तो अल्लाह ताला की हर छोटी बड़ी नेमत का एहसास इस कोरोना की वबा ने करवाया है, और उन्हीं नेमतों में से बहुत बड़ी नेमत है इन मस्जिदों तक आना और मस्जिदों में आकर अल्लाह ताला की इबादत करना। सुभान अल्लाह, ये ईमान वालों के लिए, पाबंद नमाजियों के लिए, दीनदार लोगों के लिए, हत्ता के दीन में कमजोर लोगों के लिए कितनी बड़ी आजा या कितना बड़ा सबक था कि हम चाहते थे मस्जिदें बंद थी, मस्जिदें बंद थी, लोग दरवाजों तक आना चाहते थे लेकिन दरवाजे उन पर बंद कर दिए गए थे। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इन अजीम नेमतों का एहसास नहीं तो और क्या। ये जो मस्जिदों के दरवाजे 24 घंटे खुले रहते, यहां फराइज की अदायगी के लिए, दीगर नवाफिल के लिए, अपनी इबादतों के लिए, दुआओं मुनाजात के लिए, अल्लाह ताला की इबादत के लिए, दुनिया के फितनों से पीछा छुड़ाकर सुकून के चंद लम्हात के लिए, पता नहीं कितने खैर अल्लाह ने मस्जिद से जोड़ कर रखे। नेमत, कितनी बड़ी नेमतें हैं ये अल्लाह ताला के घर, इन घरों से हम और आप दूर कर दिए गए। कितने ऐसे दर्स, कितने ऐसे मदरसे, कितने ऐसे मुकामात जहां से हम और आपको इल्म मिलता था, जहां से हम और आपको सीख मिलती थी, जहां से हम और आपको खैर का बहुत सारा पैगाम मिलता था, वो कहीं ना कहीं बंद हो गया था। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का ये इनाम है, एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये जदीद वसाइल रखे जिसके जरिए कुछ ना कुछ तालीम और ताल्लुम का सिलसिला जारी रहा, लेकिन फिर भी मदारिस से कट जाना, असातिजा से कट जाना, अपने तलबा से कट जाना, अपने उलमा से कट जाना, और अपने अपने असातिजा या उनसे जिनसे आप सीख रहे हैं उनसे कट जाना, कितनी बड़ी नेमत से हम और आप महरूम होकर दिए गए थे, ये हमें बताता है कि ये नेमतें कितनी ज्यादा अजीम है। भाइयों, हर आदमी अपनी जिंदगी पे गौर करके देखे, उसे पता चलेगा कि इस कोरोना की वबा ने और उसके बाद लॉकडाउन की सूरत हाल ने किस किस नेमत के एहसास को हमारे और आपके अंदर जगाया है। बड़ी नेमतें थी अल्लाह ताला ने हम और आपको दी, लेकिन हम उन नेमतों को गोया अपनी जिंदगी का हिस्सा मान बैठे थे, या समझते थे कि इन नेमतों पे हमारा पूरा हक है, या समझते थे कि ये हमेशा गोया हमारे साथ रहेगी, हम इनसे कभी महरूम नहीं होंगे। इस वबा ने और वबा के बाद लॉकडाउन की सूरत हाल ने नेमतों का एहसास बहुत खूब हमारे और आपके अंदर जगाया है। ये छठा सबक है जो हम और आपको अल्लाह तबारक व ताला ने इस वबा के जरिए याद दिलाया है। इस वबा ने हम और आपके सामने जो सबक रखे, जो सीख मुझको और आपको दी, उनमें से एक ये भी है कि हम और आपके गुनाहों का कफारा बना दिया गया। हम और आप, एक आम जहन इस वक्त है कि हम ये देख रहे हैं कि इस वबा और उसके बाद लॉकडाउन की सूरत हाल में हमारा क्या क्या नुकसान हुआ, ये हम सब देख रहे हैं, और सारी दुनिया इक्तिसादी एतबार से हिसाबों किताब आ रहे हैं, तालीमी नुकसान की बात की जा रही है, मस्जिदों से दूर रहने के नुकसानात की बात की, ये सब सब बरहक हैं, इसमें कोई शक नहीं कि बड़े नुकसानात हुए, लेकिन अगर नोट करके देखें तो इस वबा ने हमारा और आपका इस हैसियत से फायदा भी किया है कि जितनी तकलीफें हम और आपको पहुंची हैं उतनी ही ज्यादा हमारे और आपके गुनाह माफ कर दिए गए। हमें से जिसको जो भी तकलीफ पहुंची, घर में बंद थे तकलीफ उठाई, अल्लाह ने गुनाह माफ किए हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने तिजारत में नुकसान हुआ, अल्लाह ने गुनाह माफ किए हैं, हमारी और आपकी तरक्की रुक गई, अल्लाह ने गुनाह माफ किए हैं, जर्रा जर्रा जो तकलीफ पहुंची है अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे और आपके गुनाहों को माफ फरमाया है। भाइयों, इसीलिए बात याद रखो, अल्लाह ताला ने कभी कोई शर महज नहीं पैदा किया, अल्लाह ताला ने जो भी शर पैदा किया है वो शर महज नहीं है, उसके अंदर भी खैर का कोई ना कोई पहलू है। इसलिए नुकसान पर नजर रखने के साथ साथ जो फवाइद के पहलू हैं उन पर नजर रहेगी तो शिकायत का जज्बा कम होगा, शिकायत का जज्बा कम होगा। आज कहीं ना कहीं हम और आप अपनी जिंदगी के अंदर वो माहौल रखते हैं, गोया ये सीख हमको मिलती है कि मुसीबतों पे शिकायत करने के बजाय ये भी एक रुख हो सकता है कि उसके फवाइद पे नजर डालकर हम और आप इस मुसीबत के एहसास को घटा ले, कम कर ले।
हम और आप अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से गुनाहों की मगफिरत के मुस्तहिक बने। जितनी महरूमियां जिंदगी में आई हैं हमने अगर सब्र किया है और अल्लाह की आजमाइश समझकर उसे कबूल किया है, शिकवा और शिकायत के दरवाजे बंद रखे हैं, तो फिर हमारी और आपकी मगफिरत के दरवाजे खुले हुए हैं। मैं आपको सुनाऊं सही बुखारी की रिवायत में, यह रिवायत माई आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु वगैरहुमा से मरवी। मैंने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत करदा हदीस का इंतखाब किया। सही बुखारी की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा युसीबुल मुस्लिम मिन नसब वला वसब वला हम वला हुज्न वला अदन वला गम हत्ता शौकति युशाकुहा इल्ला कफर अल्लाह बिहा मिन खताया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब कभी किसी मुसलमान को कोई भी तकलीफ पहुंचती है, अब वो तकलीफ नसब थकान की शक्ल में हो, किसी मसले ने थका मारा हो इंसान को, वला वसब कोई बीमारी की शक्ल में आई हो वो तकलीफ, वला हम मुस्तकबिल के हवाले से लेकर के मुस्तकबिल की कोई चीज छूट गई, मुस्तकबिल की कोई मेरे हाथ से मेरी चीज निकल गई या निकल जाएगी इसकी फिक्र आदमी को सता रही हो, वला हुज्निन या माजी की कोई चीज छूट गई कि नहीं अब मेरे हाथ नहीं आ सकती, माजी के किसी नुकसान पे गमजदा हो, वला अदा या किसी भी किस्म की तकलीफ हो, वला गम या किसी भी मसले को लेके दिल में तंगी का एहसास होता हो, दिल मगमूम हो, दिल के ऊपर एक किस्म के गम के बादल छाए हुए हो, हत्ता शौकति युशाकुहा हत्ता के मामूली कांटा भी पैर में चुभा है, इल्ला कफ़रल्लाहु बिहा मिन खताया अल्लाह तबारक व तआला इस बात को उसके गुनाहों का कफारा बना देता है। सुभान अल्लाह भाइयों, अगर हम और आप देखना चाहें तो वो ये कि शर महज अल्लाह ने पैदा नहीं किया, अल्लाह ताला ने उस शर के अंदर खैर का पहलू भी रखा है। इंसान को सिर्फ शर नहीं देखना चाहिए, उसके अंदर के खैर को भी देखना चाहिए ताकि उस शर की शिद्दत का एहसास कम हो और हम और आप अल्लाह ताला के शुक्रगुजार बंदे भी बन सके, सिर्फ अल्लाह ताला की शिकायत करने वाले या अल्लाह ताला की शिकायत को अपनी जिंदगी में लाने वाले न बन पाए। गोया यूं समझिए यह आठवां सबक था कि ये चीज किसी ना किसी हैसियत से हमारे लिए रहमत भी साबित हुई है, ये हमारे और आपके गुनाहों के कफारे का सबब भी बनी है, इस चीज ने शर में खैर का पहलू भी हम और आपको दिखाया है। हाजिने गिरामी, ये कुल आठ दर्स हुए, आठ सबक हुए जो मैंने आपके सामने रखे। हकीकत ये कि सबक और बहुत ज्यादा हैं, अभी कई हफ्ते आपके सामने, तीन से चार हफ्ते और हो सकता है आपके सामने यह दर्स होगा, यह सीरीज चलेगी जिसमें हम और आप इसी किस्म के सबक सुनने की कोशिश करेंगे। मैंने आज जो सबक आपके सामने रखे ये बतौर नमूना, इस तर्ज पर आप अपनी जिंदगी का मुहासबा करें, जायजा लें, अगले एक हफ्ते तक आप सोचते रहें और क्या क्या फायदे हमको मिले जो इसी किस्म के हैं। जिंदगी आपको खुद बता देगी कि बहुत कुछ जिंदगी ने आपको दिया, इस एक साल की मुद्दत ने हमसे बहुत कुछ लिया भी है तो बहुत कुछ हम और आपको दिया है। अगर वो दिए हुए सबक लेकर हम आगे बढ़ेंगे हमारा नुकसान नहीं हुआ है, और अगर वो सबक हमने नहीं लिए तो फिर हमने एक तरह से वाकई मानों में खुद का नुकसान किया है। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, खवातीन को, भाइयों को, बुजुर्गों को, तमाम को अल्लाह तबारक व तआला इन बातों को सही ढंग से समझने और इनकी रोशनी में अपनी अगली जिंदगी को संवारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।